अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप खूब खूब अच्छे से होंगे और मैं भी आप लोगों की दुआ से अल्लाह ताला की मेहरबानी से अल्हम्दुलिल्लाह से माशाल्लाह से मैं भी खूब अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो भी रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे रिक्वेस्ट किया कि अभी जो सीजलिंग वीडियो चल रहा है छींक मारने वाला, तो वो रिक्वेस्ट मुझे किया गया है कि आप सारी रिक्वेस्ट पूरी करती जरा ये करके दिखाइए, जरा छींक मार के दिखाइए। तो है जब हम लोग छींक मारते हैं वो भी रिक्वेस्ट वीडियो आ गया है। मुझे तो पता ही नहीं था कि इसका भी वीडियो छींक मारने वाला आ जाएगा। तो जो भी मुझे चैलेंज दिए हैं तो वो गौर से कान लगाकर सुन ले कि ऐसा नहीं कि मैं ये वीडियो नहीं कर दिखाऊंगी, तो इंतज़ार मैं ये भी कर दूंगी। ओके, तो आप लोग ज़्यादा टेंशन मत लीजिए कि ये नहीं कर पाएगी। हाँ, एक रिक्वेस्ट मेरे पास आया था कि आप बोरी के अंदर अपने आप को बांध लीजिए और उस पे और बोरी भी बंधी हुई होनी चाहिए। अरे भाई, मुझे ज़िंदा देखने चाहते हो तो ऐसा रिक्वेस्ट दो कि नेक्स्ट रिक्वेस्ट वाली वीडियो बनाने के लिए मैं ज़िंदा बचूँ, ठीक है। ऐसा मत दो कि जैसे अभी वो रिक्वेस्ट मैं पूरी की, कल के लिए मैं ज़िंदा ना रहूँ, ठीक है। ऐसी रिक्वेस्ट दो कि मैं ज़िंदा बच सकूँ तो नेक्स्ट वाली बना सकूँ, ठीक है। तो ज़्यादा बकबक नहीं करते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। और मैं दिखाती हूँ कर पाती हूँ या नहीं है। पहले मैं दिखा देती हूँ मैं क्या लेकर बैठी हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये मसाला का डब्बा जो है ना, ये है हल्दी का डब्बा है। तो हल्दी हम लोग जब पिसवाने ले गए थे ना, जब पिसवाते हैं हम लोग हल्दी घर से लेकर, तो ये अभी पूरा फिनिश है। ओके, तो ये जो है ना, ये मिर्चा का मतलब कि मशीन पर ये हल्दी हम लोग पीस कर दिया था। तो इससे बहुत छिका था। तो ये मैं आप लोगों को इसके ज़रिए और फिर कागज़ का मैं बनाऊंगी पतला सा राउंड करके उसके ज़रिए। और ये देखिए मेरा हैंकी है। ओके, तो चलिए ज़्यादा वक्त नहीं करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड द वीडियो। चलिए, रुमाल को अपने पास रख। ठीक ही नहीं आ रहा, अब इससे देखती हूँ, ठीक है। आते आते ठीक चला जा रहा है। लल्ला है। दूर ठीक भी नहीं आ रहा है। ओहो, अब ठीक नहीं आ रही है तो इसमें मेरी क्या गलती है। इतना कागज ठूस रही है। अब जोर वाली छींक नहीं आ रही है तो मैं क्या करूं। हाय मेरी रात, जोर से लगता है, जोर से ये मसाला मैं सो ली। हाय मेरा नाक लहर रहा है। कमबख्त छींक आई ही नहीं। अब मैं क्या करूं, आते आते रुक जा रही है। No, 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 no. दूर नहीं आ रही। मैं क्या करूं, मिर्चा डालूंगी नाक में। इतना कोशिश की नहीं हुआ, रहने दो। मेरी नाक लहर गई लेकिन छींक नहीं आई।
आज का ये मेरा स्पेशल वीडियो छींक के लिए सीजनिंग के लिए वीडियो बनाई, बस छींक आई नहीं। तो आज की ये मेरी वीडियो है। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना, नहीं लगी तो कुछ मत करना है, ठीक है? कुछ मत करना फ्रेंड्स। अगर लाइक नहीं की, अगर अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक मत देना। मैं तो कोशिश की ना, अब नहीं आई छींक तो उसमें मेरी क्या गलती है? देखो फ्रेंड्स, सर्दी हो गई लेकिन छींक नहीं आई, ठीक है? तो मैं वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ, क्योंकि मसाला सूंघते सूंघते मेरा नाक लहर गया है। ये वाला हल्दी सूंघते सूंघते मेरा नाक लहर गया, और ये कागज हुड़ते हुड़ते मेरी नाक कैसी की तैसी हो गई है। इसलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, और अच्छी नहीं लगी हो तो कुछ मत करे। ओके, अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़। अपना बहुत ख्याल रखे, खुश रहे, खुश रखे दूसरों को, और मुझे दुआ भी याद रखे। अल्लाह हाफिज़।